Check the mic and make sure it sound right, boys. ये कहानी शहर के एक सरकारी अस्पताल की है। बात उस वक्त की है जब अस्पताल के सभी स्टाफ से लेकर मरीज तक अपने अपने जुगाड़ में व्यस्त थे। उनकी व्यस्तता तब भंग हुई जब साधारण सा व्यक्ति असाधारण तरीके से खांसता हुआ अंदर आया। उसे क्या पता था कि उसके इस अंदाज में खांसने का अंजाम क्या होगा। अरे किसने खांसा? पकड़ो उसे। जाहिर सी बात है, उसके खांसने की आवाज सुनते ही सारा का सारा स्टाफ एकदम से सतर्क हो गया। अरे कौन खांस रहा है भाई? पकड़ो तो यार, कौन है साला? कोरोना आ गया। अरे इसको पकड़ो, ये खांस रहा है। सभी ने दौड़कर उस व्यक्ति को धर दबोचा और जमीन पर ही दे पटका। मास्क पहना इन्हें। फिर उनमें से एक मुस्टंडे ने उसके मुंह पर कसकर मास्क बांध दिया। लैब वाले फटाफट उसका टेस्ट करने में लग गए। उस व्यक्ति ने छटपटाकर लाख उनकी पकड़ से निकलने की कोशिश की, परंतु उसकी कोशिश नाकाम रही। उसने कुछ बताना चाहा, पर किसी ने बोलने भी नहीं दिया। किसी ने उसे चुप कराया, किसी ने उसे डांट पिलाई। जैसे तैसे उसका सैंपल कलेक्ट हुआ और जांच के लिए भेज दिया गया। उसकी टेस्ट रिपोर्ट आई तो स्टाफ से लेकर मरीज तक ने राहत की सांस ली और उसे खुशी खुशी खबर सुनाई। अरे भैया, घबराने की जरूरत नहीं है। इसकी रिपोर्ट नेगेटिव आई है, इसे कोरोना नहीं है। अस्पताल की डॉक्टर महोदया ने भी उससे बिगड़ते हुए पूछ ही लिया। आप खांसते हुए अंदर क्यों आ गए थे? पहले से बौखलाया साधारण सा आदमी असाधारण तरीके से गुस्से में डॉक्टर और स्टाफ से कड़क होकर बरसा। हरामखोरो, मेरे छोटे भाई की बहू यहाँ नर्स है, नेहा। जी। हड़बड़ी में आज वो अपना टिफिन भूल गई, मैं उसे देने आया था। जी, ये मेरी जेठ की है। जब भी अपने भाई के यहाँ जाता हूँ तो खांस देता हूँ, ताकि बहू समझ जाए कि जेठ जी आए हैं और अपना सर पे पल्लू रख ले। इसीलिए सभी जेठ जी से निवेदन है कि कृपया इस कोरोना काल में खांसने की परंपरा को स्थगित कर दें। It sound right, boy.